दोस्तों जिप्सी के इंजन बे से अगर एबनॉर्मल साउंड है कि इंजन बे से जो साउंड आ रही है वो एक तो क्लच की ग्राइंडिंग नॉइज़ है ना। क्लच पेडल जब ऑफ़ करते हैं इंजन स्टार्ट है और एक क्लच पेडल अगर ऑफ़ करता हूँ यहाँ ऑफ़ करने पे क्या हो जाएगा कि इंजन एकदम स्मूथ साइलेंट चलने लगता है और जब मैं रिलीज़ करता हूँ ऐसा तो कुछ साउंड आता है। तो ऐसे ही मतलब रिलीज़ कंडीशन के अंदर में साउंड आएगा और जब क्लच पेडल अगर ऑफ करा है तो साउंड नहीं आता है। जो ग्राइंडिंग नॉइज़ आती है वो ग्राइंडिंग नॉइज़ जो होती है वो क्लच रिलीज बेरिंग की होती है ना। तो क्लच रिलीज बेरिंग अगर रिप्लेस कर दिया जाए तो ये आवाज़ जो है वो चली जाएगी, है ना। अगर नहीं भी रिप्लेस करते हो तो डजेंट मैटर, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है कि भाई वो आवाज़ है तो मुझे बेरिंग अभी कंपलसरी करना ही पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अगर रिप्लेस करना चाहे तो साउंड बंद हो सकता है, अगर नहीं है तो फिर क्लच ऑफ करोगे तो साउंड बंद हो जाएगा।